कुछ भर तो देता। हराम जादो, सच में कुछ भाई पानी ही भर ले, साइड में रखा है। ठीक है, मैं तेरे को रूल्स बताऊंगा, ठीक है? और हम लोग बिना रूल्स के शुरू नहीं करेंगे शो, क्योंकि हमें पहले इसके एग्रीमेंट पे साइन करवाएंगे, क्योंकि हमने बहुत केस देखे हैं, हम नहीं चाहते केस हो। तो मैं तेरे को रूल्स पढ़ के सुनाऊंगा, तेरे साथ में वो कागज है, उसके अंदर रूल्स है, साइन आई होप पेन हो, वरना तेरे को अंगूठा लगाना भी आता ही है। हाँ, इसने रणबीर की छाती पे लगाया था। मूवी में ले लो भैया, मूवी में ले लो भैया।